बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पंजाब और कश्मीर के मौसम की अहम अपडेट के साथ हाजिर हूँ। जुमेरात को पंजाब और कश्मीर के कई अजला में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मंदरजा झेल अजला में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कश्मीर, मरी, किलियात, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, झेलम, अटक, चकवाल, सरगोदा, मियांवाली, फैसलाबाद, झंग, तोबा, टेकसिंग, भावलनगर, नारोवाल, सियालकोट, साहिवाल, गुजरावाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, लाहौर, भक्कर, भावलपुर, रहीम यार खान, राजनपुर, मुल्तान और डेरा गाजी खान। इसके अलावा सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, गुजरावाला, लाहौर, रावलपिंडी, झेलम, अटक, चकवाल, टोबा टेक सिंह, मंडी बहाउद्दीन, सरगोदा और फैसलाबाद में तेज़ बारिश का इम्कान है। ताहम सुबह के दीगर अजला में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान लाहौर, गुजरावाला, सियालकोट और झेलम के अजला में अक्सर मकामात पर बारिश हुई। नारोवाल, चकवाल, खोशाब, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात और मुजफ्फरगढ़ के अजला में भी चंद मकामात पर बारिश हुई। इसके अलावा कश्मीर, रावलपिंडी, कुसूर, फैसलाबाद, हाफिजाबाद, भक्का, खानेवाली, इस्लामाबाद, सरगोदा, जंग, ओकाड़ा, मुल्तान और साहिवाल में तेज़ हवा और गरज चमक के साथ बारिश हुई। तमाम सूबाए पंजाब के दीगर तमाम अजला में मौसम खुश रहा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान बारिश जो रिकॉर्ड की गई लाहौर सिटी में 94 मिलीमीटर, गुजरावाला 38.2 मिलीमीटर, लाहौर एयरपोर्ट 76 मिलीमीटर, सियालकोट सिटी 72 मिलीमीटर, सियालकोट एयरपोर्ट 71 मिलीमीटर, झेलम 58 मिलीमीटर, नारोवाल 38 मिलीमीटर, बंगला 42.2 मिलीमीटर, चकवाल 40 मीटर, नूरपुर थर 38 मीटर, मंडी बहाउद्दीन 37, गुजरात 33, कोटा 2 26, मुजफ्फराबाद 17, मरी 16, मुजफ्फराबाद एयरपोर्ट 14.6, गढ़ी दोपट्टा 12 मिलीमीटर, कुसूर 11 मिलीमीटर, फैसलाबाद एयरपोर्ट 10 मिलीमीटर, हाफिजाबाद 9 मिलीमीटर, रावलाकोट एयरपोर्ट 8 मिलीमीटर, भक्कर 5 मिलीमीटर, जोराबाद 3.4 मिलीमीटर, खानेवाल 2 मिलीमीटर, रावलपिंडी एयरपोर्ट 1 मिलीमीटर, इस्लामाबाद एयरपोर्ट, लाहौर सिटी 94 मिलीमीटर, गुजरावाला 38.2 मिलीमीटर, लाहौर एयरपोर्ट 76 मिलीमीटर, सियालकोट सिटी 72 मिलीमीटर, सियालकोट एयरपोर्ट 71 मिलीमीटर, झेलम 58 मिलीमीटर, नारोवाल 38 मिलीमीटर, बंगला 42.2 मिलीमीटर, चकवाल 40 मिलीमीटर, नूरपुर थल 38 मिलीमीटर, मंडी बहाउद्दीन 37.0 मिलीमीटर, गुजरात 33 मिलीमीटर, कोटा 2 26 मिलीमीटर, मुजफ्फराबाद 17 मिलीमीटर, मरी 16 मिलीमीटर, मुजफ्फराबाद एयरपोर्ट 14.4 मिलीमीटर, गढ़ी दोपट्टा 12 मिलीमीटर, कुसूर 11 मिलीमीटर, फैसलाबाद एयरपोर्ट 10 मिलीमीटर, हाफिजाबाद 9 मिलीमीटर, रावलाकोट एयरपोर्ट 8 मिलीमीटर, भक्कर 5 मिलीमीटर, झोराबाद 3.4 मिलीमीटर, खानेवाल 2 मिलीमीटर, रावलपिंडी एयरपोर्ट 1.0 मिलीमीटर, इस्लामाबाद एयरपोर्ट 0.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बराए करम नोट करें कि फराहम करदा मालूमात दस्तियाब डेटा पर मबनी है और मौसमी हालात मुख्तलिफ हो सकते हैं। ये मशवरा दिया जाता है कि मौसम की ताज़ा तरीन पेशन गोइयों के साथ अपडेट रहें और मकामी हुकाम की तरफ से जारी करदा किसी भी मशवरे या इंतबाहात पर अमल करते रहें।